नहीं नहीं, दाल नहीं, रुको, रोटी खिला रही हूँ। अच्छा है। कहाँ जा रहे हो? मुंह साफ करना है, रुको, रुक जाओ बेटू। अच्छा है ना? ये भी तो कैसी नहीं। अभी टिकल टिकल नहीं, पहले खाना खा लो। हाँ, पहले खाना खा लो बेटू। अच्छा बच्चा है ना। मामा को कंपनी देने आया है उसका। दाल रोटी खाता है अच्छा बच्चा।